खुराटे लेना एक बीमारी है। खुराटे लेने वाला खुद तो डिस्टर्ब होता ही है, साथ ही दूसरे लोगों को भी डिस्टर्ब कर देता है। आज की वीडियो में मैं आपको खुराटों से निजात पाने का एक आसान सा घरेलू इलाज बता रही हूँ, जिससे आपको खुराटों से निजात मिल जाएगी। करना आपने ये है कि रात सोने से पहले 1 चम्मच चीनी चबा लें या आधे गिलास पानी के साथ चीनी फाँक लें। 3-4 दिन के मुसलसल इस्तेमाल से ही आपको खुराटों से निजात मिल जाएगी। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।